इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि राघवपुर रोड का ये जो दिल्ली का सेक्शन है, दिल्ली का एमसीटी टोल है यहाँ पे, और ये 200 मीटर का लगभग सेक्शन है जिसे नवंबर में ही बनाया गया था और पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया था। और वो 1.5 महीने के अंदर वो रास्ता कैसा टूटना शुरू हो गया है ये आपको दिखाने वाला हूँ। ये राघवपुर रोड का ये जो सेक्शन है ये दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर में आता है। और उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, ये जो आप येलो लाइन देख रहे हैं ये लगभग 1.4 किलोमीटर के हरियाणा का पार्ट है। और इसके बीचों बीच काफ़ी सारे स्ट्रीट लाइट्स हैं रास्ते के बीचों बीच, जिसमें कई बार एक्सीडेंट्स भी हो चुका है। तो वो जो स्ट्रीट लाइट्स हटना है मैं उसका टाइमलाइन आपको बताने वाला हूँ और मेरी अथॉरिटी के साथ क्या बात हुई वो आपको दिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको ये दिखाऊंगा, ये जो ब्लू लाइन है यहाँ पे ये भी राघवपुर रोड का दिल्ली का पैच है, दिल्ली का सेक्शन है 1.4 किलोमीटर्स का, जिसे आज से 1 साल पहले लगभग बनाया गया था। तो ये रास्ता बिल्कुल ठीक है आज के डेट में, लेकिन अगर आप ये रास्ता कंपेयर करें इस रास्ते को, दिल्ली के सेक्शन से इस रास्ते को कंपेयर करें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। 1 साल में रास्ता नहीं टूटा और यहाँ 1.5 महीने में रास्ता जवाब दे गया। तो इन दोनों का कंपैरिजन आपको दिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ अगर आप इस रास्ते का यूज़ करते हैं दिल्ली गुड़गांव जाने के लिए या गुड़गांव से दिल्ली आने के लिए, अगर आप राघवपुर रोड का यूज़ करते हैं तो मैं आपको तरीका बताऊँगा इस रास्ते को ठीक कराने का। वीडियो के एंड में, वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आप वहाँ पे उस तरीके को फॉलोअप करेंगे और सारे लोग, जितने लोग, अगर 2-3 हज़ार लोग देखते हैं ये वीडियो या 5,000 लोग देखते हैं या 10,000 लोग देखते हैं, मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा। और एंड में जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ, अगर आप सारे के सारे वहाँ पे कंप्लेन रेज़ कर देंगे या जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो कंप्लेन रेज़ कर देते हैं तो रातों रात उसे ठीक कर दिया जाएगा। तो आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो को सबके साथ शेयर भी कीजिएगा, सो डैट सबको पता चले कि कंप्लेन कैसे लॉक करना है। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें और वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए बेल बटन पे यहाँ पे क्लिक करके ऑल को प्रेस करें। आप ज्वाइन पे क्लिक करके मुझे क्राउड फंडिंग के थ्रू हेल्प भी कर सकते हैं। इस वक्त मैं नजफगढ़ कापासेड़ा रोड में हूँ और मैं नजफगढ़ की तरफ से छावला ब्रिज को क्रॉस करता हुआ यहाँ से राइट टर्न लूँगा राघवपुर रोड में। और अगर मैं यहाँ से स्ट्रेट चल जाता हूँ तो 2.4 किलोमीटर्स के बाद द्वारका एक्सप्रेसवे का इंटरसेक्शन आ जाएगा यहाँ पे, जहाँ से मैं राइट लूँगा तो मैं वापस से गुड़गांव जा सकता हूँ। फिलहाल यहाँ से राइट लेते हैं। यहाँ पे ये राइट हैंड साइड में एमसीडी टोल है और अगर इस जगह से मैं लेफ़्ट लूँगा तो मैं 2.9 किलोमीटर्स के बाद सबसे पहले द्वारका एक्सप्रेसवे आएगा और यहाँ से 3.6 किलोमीटर्स के बाद नया वाला बजगेड़ा का रेल ओवर ब्रिज आ जाएगा। फिलहाल यहाँ से स्ट्रेट चलते हैं और राघवपुर रोड को यूज़ करते हैं। इस रोड का रिपेयर किया गया था दिल्ली गवर्नमेंट के थ्रू डिपार्टमेंट ऑफ इरिगेशन एंड फ्लड कंट्रोल के द्वारा, और इसे पब्लिक के लिए खोला गया था। इस रोड को, ये 200 मीटर का पैच है जिसे रिपेयर किया गया था। फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर 2019 में इसे पब्लिक के लिए खोल दिया गया था और टेंडर अवार्ड हुआ था प्रतीक कंस्ट्रक्शन कंपनी को, जिसमें 34.69 लाख का टेंडर दिया गया था। तो अभी आप ये रास्ता देख सकते हैं 2 महीने में ही नवंबर में खोला गया था और जनवरी 2020 आते आते इस रास्ते का फिर से बुरा हाल हो गया है। ये वीडियो जो आप देख रहे हैं 10 दिन पुराना है। अगर आप आज के डेट में जाएंगे तो ये रास्ता और भी ज़्यादा टूट गया है। हालांकि रास्ते के लेफ़्ट और राइट साइड में कोई भी ड्रेनेज सिस्टम नहीं है। यहाँ पे आप देखिए ये रास्ता किस तरह से टूटता जा रहा है। कोई बोलेगा कि ये सिर्फ 2 महीने पहले ही ये रास्ता बना था और तकरीबन 1.5 महीने में ही जवाब दे गया। यहाँ पे दिल्ली का सेक्शन ख़त्म होता है और यहाँ से गुड़गांव का सेक्शन शुरू होता है। जो दिल्ली का सेक्शन था वहाँ पे कोई भी डिवाइडर या स्ट्रीट लाइट्स नहीं थे, 1 बाई 1 लेन का वो सड़क था। अब ये गुड़गांव का सेक्शन शुरू हो गया। ये 1.4 किलोमीटर्स का सेक्शन है राघवपुर रोड का, जिसमें राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी सारे खंबे दिखेंगे बीचों बीच रास्ते के, जो कि काफ़ी डेंजरस है। तो मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ कि ये खंबे कब हटेंगे। वीडियो को एंड तक देखिएगा इस इन्फॉर्मेशन को पाने के लिए। आप देख सकते हैं कि रास्ते के बीच में ये जो मीडियन है वहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स को लगाने का काम चल रहा है। ये जो फ़िलहाल ये जो आपको खंबे खड़े हुए दिख रहे हैं ये हट जाएंगे यहाँ से, लेफ़्ट राइट और बीच में जो भी खंबे आपको दिख रहे हैं सारे के सारे हट जाएंगे यहाँ से, इस रोड से। और यहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स लगेंगे इस रोड के बीचों बीच। लेकिन स्ट्रीट लाइट्स जो लगेंगे इसमें जो काम चल रहा है वो सितंबर अक्टूबर 2019 से चल रहा है और अब हम फरवरी 2020 में आ गए, लेकिन काम अभी तक चल ही रहा है, वो काम कंप्लीट नहीं हुआ है। बट मुझे ऐसी उम्मीद है क्योंकि मैंने यहाँ पे देखा है कि खंबे आ गए हैं हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से, तो यहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स का भी काम शुरू हो जाएगा जल्दी। और ये जो पूरा पैच जहाँ पे मैं चल रहा हूँ, अभी गाड़ी चला रहा हूँ, ये भी 1 साल पहले तकरीबन ये बना था। उसके बाद इसे रिपेयर किया गया था टूटने के बाद। लेकिन एटलीस्ट ये दिल्ली वाला जो सेक्शन आपने पीछे देखा जो कि 2 महीने पहले ही बना था, 1.5-2 महीने पहले, वो किस तरह से टूट गया। एटलीस्ट ये बेटर सेक्शन है उससे। और इस पैच को जब हम क्रॉस करेंगे 1.4 किलोमीटर्स को तो इसके बाद दोबारा से दिल्ली का सेक्शन आएगा 1.4 किलोमीटर्स का। तो मैं आपको वो पैच भी दिखाना चाहता हूँ जिसको बनाए हुए एटलीस्ट 1 साल होने आ रहा है, लेकिन वो नहीं टूटा है। जो पिछला एरिया क्रॉस हुआ है दिल्ली सेक्शन, वो बिजवासन गांव के एमएलए के अंडर में आता है
और ये फ़िलहाल गुड़गांव का सेक्शन है, और इसके बाद जो रास्ता बनवाया है दिल्ली सेक्शन का वो मटियाला के जो एमएलए हैं उनके अंडर में आता है, दिल्ली गवर्नमेंट में। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रास्ता बेटर है दिल्ली वाले सेक्शन से। अब हम यहाँ से आगे से राइट टर्न लेंगे और यहाँ पे टी पॉइंट पे ये जो गुड़गांव का सेक्शन ये ख़त्म हो जाता है। ये रास्ता राइट टर्न इसलिए लिया जाता है क्योंकि जो दिल्ली का मास्टर प्लान है तो उसमें दिल्ली गवर्नमेंट ने यहाँ से आगे चौड़ा रास्ता बनाया ही नहीं है मास्टर प्लान में। और सिमिलरली पीछे जो आप नैरो रास्ते से आए थे 1x1 लेन का, उसमें भी जो रास्ता है वो भी दिल्ली गवर्नमेंट ने नहीं बनाया है, उसको चौड़ा करना चाहिए था आइडियली। तो यहाँ से अब मैं लेफ़्ट लूँगा, इस जगह से वापस से दिल्ली सेक्शन शुरू होता है और वो भी 1.4 किलोमीटर्स का पूरा पैच है। अगर आप इस सेक्शन में देखेंगे 1 साल हो गया इस सेक्शन को बनाए हुए, लेकिन ये सेक्शन जो है अभी तक टूटा नहीं है। सेम हैवी व्हीकल्स यहाँ से भी जाती हैं, सेम हैवी व्हीकल्स यहीं से क्रॉस करने के बाद आगे जाती होंगी, और जो व्हीकल्स वहाँ से आते हैं वो इस रास्ते को यूज़ करके आगे जाते होंगे गुड़गांव की तरफ। लेकिन अगर आप ये वाला रास्ता देखेंगे, ये इतने अच्छे तरीके से बनाया गया है कि ये टस से मस नहीं हुआ है ये रास्ता पूरा। यहाँ पे भी आगे गुड़गांव की तरफ में जो बॉर्डर के पास एक छोटा सा पैच है, आई थिंक 1.5-2 मीटर का, वहाँ रास्ता ज़रूर थोड़ा सा ख़राब हुआ है। अदरवाइज़ ये जो पूरा रास्ता है ये ठीक है एकदम, यहाँ पे कोई भी ख़राबी नहीं है इस रास्ते में। लेकिन जो पहला सेक्शन आपने देखा, अगर आप उसको इससे कंपेयर करेंगे 1 साल पुराना ये सेक्शन और 1.5-2 महीने पुराना वो सेक्शन, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो मेरी दिल्ली गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि ये जो भी कॉन्ट्रैक्टर को आपने अवार्ड किया है प्लीज़ उससे रास्ता ठीक करवाइए। जब आप किसी को अवार्ड करते हैं कॉन्ट्रैक्ट और वो रास्ता टूट जाता है तो ये कॉन्ट्रैक्टर की जिम्मेदारी होती है कि उस रास्ते को ठीक किया जाए, रिपेयर किया जाए। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि उस रास्ते को रिपेयर कीजिए। यहाँ पे अगर आप राइट साइड में देखेंगे, यहाँ पे ये एक छोटा सा पैच है जो यहाँ टूटा हुआ है बस, और ये पूरा रास्ता कहीं भी नहीं टूटा है। तो आप प्लीज़ इस छोटे से पैच को भी ठीक करवाइए। ये मेरे मटियाला के जो एमएलए हैं उनसे रिक्वेस्ट है जो दिल्ली गवर्नमेंट के हैं, और जो बिजवासन के नए एमएलए हैं दिल्ली गवर्नमेंट से, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप कॉन्ट्रैक्टर को वापस से बोलिए कि जो दिल्ली का 200 मीटर का पैच है उसे रिपेयर करें। और इस जगह को क्रॉस करते ही राघवपुर रोड ख़त्म हो जाता है और ये हम वापस से गुड़गांव के सेक्शन में आ गए हैं। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड सेक्टर 109 है और राइट हैंड साइड में सेक्टर 108 है। और पीछे जब हम गुड़गांव के पैच में थे तो वहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में चिंतल्स का कॉर्पोरेट पार्क था और वो सेक्टर 1014 है, और राइट हैंड साइड वहाँ पे सेक्टर 115 था गुड़गांव का। और यहाँ से स्ट्रेट चले जाएंगे तो ये रास्ता सेक्टर 99 तक आगे जाता है। ये रास्ता पहले हुडा के अंडर में आता था जो अब HSVP हो गया, और इसके हाल फिलहाल में ही GMDA को ट्रांसफ़र किया गया है। और इसका भी जो टेंडर है इस रास्ते को रिपेयर करने का, वो टेंडर 1 जनवरी 2020 को निकाला गया था, जिसका क्लोजिंग डेट 23 जनवरी 2020 था। और इसका अब सेकंड कॉलिंग शुरू कर दिया गया है, और सेकंड कॉलिंग ख़त्म होने के बाद शायद थर्ड कॉलिंग होगा, एंड आई होप कि मार्च तक ये टेंडर क्लोज़ हो जाएगा और यहाँ पे काम शुरू हो जाना चाहिए। फ़िलहाल यहाँ पे ये जो 75 फुटा रोड है इसमें हरियाणा गवर्नमेंट के थ्रू कोई भी काम नहीं हो रहा है रोड को लेवल करने के लिए, रोड को प्लेन करने के लिए या ब्लैक टॉप करने के लिए। अब यहाँ पे मैं आपको वापस ले आया हूँ वही जगह पे जो गुड़गांव का पैच है। सेक्टर 114 है मेरे लेफ्ट हैंड साइड में और सेक्टर 115 है राइट हैंड साइड में। यहाँ पे राइट में आप देख सकते हैं कि खंबे लगे हुए हैं, बिल्कुल रोड के बीचों बीच काफ़ी सारे खंबे हैं। तो अब मैं यहाँ पे जो मेरी अथॉरिटी से बात हुई जो यहाँ पे काम कर रहे थे, तो उनसे क्या डिस्कशन हुआ वो मैं आपको सुनाता हूँ। और अगर आप एक्सट्रीम राइट में देखेंगे तो वहाँ पे पिलर्स लगे हुए हैं, वहाँ पे वायरिंग का काम ऑलरेडी शुरू हो गया है ताकि बीच में जो खंबे हैं ये सारे इन्हें हटा दिया जाए। तो आइए मैं अथॉरिटी से बात करते हुए आपको इसका टाइमलाइन बताता हूँ कि ये खंबे बीच रास्ते से कब तक हट जाएंगे। तो यहाँ पे क्या काम चल रहा है इलेक्ट्रिसिटी? ये 11 kV HT लाइन की शिफ्टिंग हो रही है। 11 kV मतलब जो बीच में जो हाइट ये जो वायर गया हुआ है बीच वायर गया हुआ है, इसको साइड में शिफ्ट करना है। अच्छा, तो इसको साइड में इस वाले में शिफ्ट करेंगे। तो इसमें करेंगे। ये क्या रीज़न था कि इसको पोल जो है इधर नहीं लगा के रोड की तरफ लगा दिया? क्योंकि ये रोड इधर वाला वैसे ही एक तो कच्ची मिट्टी है और दूसरा पता नहीं किसी और की भी हो सकती है। अच्छा, दूसरे डिपार्टमेंट की ज़मीन ना हो, इसलिए इस साइड में लगाया। तो इसका काम कब शुरू हुआ था सर? अभी काम शुरू हुए इसको 15 दिन के लगभग हो गए हैं। 15 दिन के लगभग हो गए हैं। और कंप्लीट कब तक हो गया ये पूरा वायरिंग? जैसे आज ये पूरा यहाँ से ये जो जगह है यहाँ से वायरिंग होके इस पोल से यहाँ से वायरिंग होके वहाँ तक मतलब करना शुरू कर दिए हैं आगे तक। तो अभी इसमें करंट कब से चालू हो जाएगी? करंट लगभग अभी 1 से 2 वीक लग जाएगा। 2 वीक के अंदर अंदर सारा हो जाएगा। मतलब फरवरी 2020 में ये कम्प्लीटली रेडी हो जाएगा। तो जब ये रेडी हो जाएगा तो आपको पोल वो हटाने का भी काम आपका वाले पोल हटा देंगे सारे। वो आपका ही काम है हटाना। तो वो कब तक हट जाएगा सर? विदिन 2 और 4 डेज आफ्टर शिफ्टिंग द लाइन। मतलब फरवरी में वो भी हट जाएगा? कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, अब जैसे ये जो बीच वाला रास्ता है इसमें आप देखेंगे तो इसमें डिवाइडर में भी पोल लगने, स्ट्रीट लाइट्स वाले
वो अलग दूसरा वो function है। दूसरी डिपार्टमेंट है जो कर रही वो है। दूसरा अच्छा, आपका सिर्फ ये वाला जो लाइन है, नहीं है लाइन को शिफ्ट करने वाला है। तो ये आगे तक कहाँ तक हो गया सर? कितना बड़ा पैच था ये टोटल जो लाइन शिफ्ट करना था टोटल है आपको? कोई आप मान लो लगभग 1 किलोमीटर का। 1 किलोमीटर का टोटल पैच है जिसको आपको शिफ्ट करना था। ठीक है, तो फरवरी में हो जाएगा मतलब लोग निश्चिंत रहे, कंप्लीट हो क्योंकि इसके वजह से तो बड़ा कुछ एक्सीडेंट्स भी हुए हैं इस बीच वाले जो पोल है ना उसमें। हो सकता है हुए हों, जो रोड बन रही है हमारी नॉलेज हाँ, में हाँ। तो है नहीं है, हो सकता है हुए। जी जी, इसी वजह से तो हटाना पड़ा इसको। हाँ जी। ठीक, इसको हरियाणा गवर्नमेंट की कौन सी डिपार्टमेंट ये वाला काम करवा रही है? ये दिल्ली गवर्नमेंट करा रही है, मतलब अपना ये BSCS राजधानी पावर लिमिटेड। अच्छा, BSCS राजधानी पावर लिमिटेड ये करा रही है। मतलब ये जो इसमें वायर लगे हुए हैं, लेकिन ये पैच तो हरियाणा का पैच है। नहीं, ये लाइन जो है ना BSCS की है, इधर अच्छा। से शिफ्टिंग से आ रही है, जो ये लाइन वहाँ से आ रही है और ये BSCS का ही इसमें। अच्छा, तो ये लाइन क्या मतलब ये गुड़गांव का लाइन है या हरियाणा दिल्ली का लाइन है? दिल्ली का लाइन। गुड़गांव से लेके लाइन दिल्ली ले जा रहे हैं। नहीं, दिल्ली से ही इधर ये टर्न हो रही है, यहाँ पर ये इस area आगे जो दिल्ली का लैंड है, हाँ, उसमें कनेक्ट होगी। अच्छा, तो इसलिए गुड़गांव वाले पार्ट में भी दिल्ली ही करवा रही है। दिल्ली वाला ही वर्क हो रहा है। अच्छा, तो जैसा कि आपने सुना कि फरवरी 2020 तक इन सारे पोल्स को जो यमराज की तरह सड़क के बीचों बीच खड़े हैं, इन्हें कम्प्लीटली हटा दिया जाएगा इस पूरे पैच से। अगर आप चाहते हैं कि जो दिल्ली का सेक्शन टूट गया है राघवपुर रोड का, उसे वापस से रिपेयर किया जाए, उसे वापस से ठीक किया जाए, तो ये जो सेकंड नंबर का आइटम आप देख रहे हैं जिसका UI नंबर ये है, और ये जो ब्लू लाइन है, और इसका पूरा नाम याद कर लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऊपर PWD दिल्ली गवर्नमेंट का PWD का हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है जो कि टोल फ्री है, आपके पैसे नहीं लगेंगे अगर आप उस पर कॉल करते हैं। तो वहाँ पे कॉल करके आप कंप्लेन लॉक कर सकते हैं, या फिर आप ऊपर में वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, उस वेबसाइट पे जाके भी ऑनलाइन आप कंप्लेन लॉक कर सकते हैं। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग कंप्लेन लॉक करेंगे यहाँ पे जाके, जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप हल्ला मचाएंगे इस रोड के बारे में कि ये रोड ख़राब है, ख़राब है, ख़राब है, उतने जल्दी से जल्दी ये रोड ठीक होगा। तो अगर आप इस रोड का यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं रेगुलरली आने जाने के लिए दिल्ली से गुड़गांव या गुड़गांव से दिल्ली, तो प्लीज़ आपकी ये जिम्मेदारी है कि एक कंप्लेन तो आप यहाँ पे ज़रूर लॉक कर दीजिए, और अपने रिश्तेदारों को और परिवारों के साथ भी ये वीडियो शेयर कीजिए, उनको बताइए कि यहाँ पे कंप्लेन लॉक करना कितना ज़रूरी है, उनसे भी कह के यहाँ पे कंप्लेन करवाइए। वीडियो बनाकर मैंने अपना काम कर दिया है, अभी आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप वीडियो को लाइक करें, वीडियो में कमेंट करें और वीडियो को सबके साथ शेयर करें। थैंक यू। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पे क्लिक करें, और वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए बेल बटन पे यहाँ पे क्लिक करके ऑल को प्रेस करें। आप ज्वाइन पे क्लिक करके मुझे क्राउड फंडिंग के थ्रू हेल्प भी कर सकते हैं।